हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। मैं नसीम। चैनल में नए हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ऑल्सो। तो लिटरली भाई, आज मेरा गाड़ी सीज होते होते बचा है। लिटरली मेरा गाड़ी आज सीज होते होते बच गया। ये वाला सर को खोला हूँ अभी। लिटरली मेरा गाड़ी आज सीज होते होते बचा है। दिखाता हूँ कैसे। पल्सर में ना, ये जो अपना नॉर्मल 125 150 बोल रहा हूँ, एयर फिल्टर वही वाला एयर फिल्टर है, नॉर्मल स्टॉक वाला। साइलेंसर में कुछ नहीं, बट ये क्या ना, ऐसा आता है एयर फिल्टर कंपनी से, ऐसा वाला। ठीक है, आप इसको रिमूव कर सकते हो। ये ऐसा थ्रेड में लग जाता है इधर, इसको रिमूव कर सकते हो। आफ्टर रिमूव गाड़ी 4000 4,500 RPM टच होगा तो गाड़ी का साउंड चेंज हो जाता है, थोड़ा बेस बढ़ जाता है साउंड में। ठीक है, तो गाड़ी एक अलग साउंड देता है। तो मैं क्या किया ना, मैं इसको निकाला था, यही 1 डेढ़ महीना हो गया यूज़ करते करते। आज भाई गाड़ी वॉश किया। ठीक है, जब मैं इसको वापस सीट खोल के अंदर साफ़ करने के लिए, अंदर पूरा गंदगी हो चुका है, देखो कितना डस्ट है। साफ़ करने के लिए खोला तो अंदर देखा पानी जमा हुआ है। जब खोला देख सकते हो कितना पानी निकला है, इतना पानी अंदर जाम था। ये एक इसका ड्रेन पाइप आता है, ये वाला। ठीक है, ये वाला ना, ये देखो अभी तक पानी आ रहा है इस पे। ये वाला एक ड्रेन पाइप रहता है, ये देखो अभी तक पानी है। ठीक है, वो ड्रेन आता है, उसको खोला, उस पे एक ये क्लिप रहता है, ये क्लिप रिमूव करो, इसको खींच लो बाहर, रिमूव हो जाएगा इतना पानी। और एयर फिल्टर में अभी भी पानी रखा हुआ है। देखिए, दिखाता हूँ, ये देखो हाथ मारा, देखो हाथ में अभी भी पानी। एयर फिल्टर झाड़ा, इसको झाड़ा, पानी अंदर देख सकते हो अभी भी पानी। देखो दिखाता हूँ और कितना है, देख लो अंदर और भी इतना पानी है। कुछ दिन से गाड़ी मिसिंग भी दे रहा था, मैं बोला पिकअप कम गया क्यों, फ्यूल शायद अच्छा नहीं होगा, बट मुझे नहीं मालूम था कि गाड़ी में ऐसा दिक्कत है। तो आप भी जब भी इसको ऐसे करोगे ना, मोड चेंज इसका जैसा एयर फिल्टर है सब, तो थोड़ा देख लीजिए। और ये करोगे तो ठीक है, गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं, बट इतना याद रखना, जब गाड़ी वॉश करना है उससे पहले वो कैप लगा लीजिए। गाड़ी वॉश से पहले ये कैप लगा लो, तो ये पानी अंदर ना जाए, गिरे निकल जाए। ये क्या है ना, कैप से आपका पानी इधर अंदर ऊपर से जाता नहीं है। कैप खोल लोगे तो पूरा लेबल हो जाएगा, एक डाउन देखो, ये पूरा ऐसे हो गया, पानी आया इसके अंदर गया। तो जब भी इसको खोलो वॉशिंग के टाइम में, इसको अंदर प्रेस करके इसको चापो, इसको अंदर प्रेस कर लो, ये चल जाएगा अंदर। एक हाथ में फ़ोन पकड़ा हूँ, एक हाथ से कर रहा हूँ, तो हो नहीं रहा है बराबर। ये लग गया ऐसे। ठीक है, ऐसे लग जाता है। रिमूवल भी ये आराम से एक साइड से पकड़ो, खींच लो, आ जाएगा। गाड़ी वॉश के बाद इसको फिर से खोल के आप चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। साउंड मस्त साउंड आएगा। बट इतना याद रखना, वॉशिंग के टाइम में ना इसको लगा देना, वरना इसके अंदर पानी जाएगा, मेरे तरह गाड़ी मिसिंग करेगा। ठीक है, गाड़ी अच्छा खासा मिसिंग दे रहा था। ठीक है, ये बात थोड़ा ध्यान रखना। मेरा तो इसको अभी वैसे भी खोल दूंगा, वाटर पानी साफ कर लूँगा अंदर से। ठीक है, कोई सा भी एक कपड़ा ले लो, स्क्रू ड्राइवर लगा के, ये रहा कपड़ा, स्क्रू ड्राइवर ऐसे ही रोल करके अंदर डाल के इसको साफ कर सकते हैं आराम से।
ठीक है। और ऊपर से कुछ ऐसे, ऊपर से ऐसे कुछ कपड़ा डाल के ऐसे अंदर प्रेस करके ऐसे घुमा लो। ये हो गया आपका, इधर से साफ हो जाएगा। ठीक है। अब देखो पानी कितना कम गया, अब थोड़ा थोड़ा है, उतना तो अब साफ भी नहीं हो पाएगा सही से। एयर फिल्टर ये देखो पानी अभी भी है इसमें। एयर फिल्टर साफ करके फिर दिखाता हूँ। इसको अच्छे से साफ कर लो। ठीक है। जब आपके आसपास में कभी एयर मिलेगा, जैसे अपना अपने ऐसे जो पंक्चर गैरेज जैसा होता है ना, वो हवा मार के आप इसको सुखा सकते हो, या फिर कपड़े में पोंछ के, थोड़ा धूप होगा, धूप दिखा दीजिए, सूख जाएगा। ठीक है। तो इसको अब ये सूख गया अच्छे से। ठीक है। इसको लगाते हैं। ये हो गया, ये लग गया इसमें। ठीक है। ये लगेगा इधर। ठीक है। इसको टाइट करके फिर दिखाता हूँ। तो ये 5 नट है, इसको खोलोगे तो आ जाएगा, फिर लगाओगे एयर फिल्टर लॉक। ये अंदर उसका जो ये खोला हुआ था, ये कैप उसका, ये लग गया इसका क्लिप। ये हो गया सेट, ये हो गया लॉक, ये अपना कवर। इसको थोड़ा ध्यान से ठीक है। ये हो गया यहीं पे। वीडियो करता हूँ यहीं पे एंड। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो कुछ अच्छा लगा होगा, कुछ आइडिया मिला होगा कैसे क्या करना है क्या नहीं। ये वाला खुला रहेगा तो आपका पानी घुस जाएगा, वॉशिंग के टाइम इसको क्लोज नहीं कर लेना। थैंक यू।